हे गाइस, यू वाचिंग ट्रेके स्पीक्स। मैं हूं आयुष और ये वीडियो है कि मैकेनिकल कीबोर्ड और मेम्ब्रेन कीबोर्ड के बीच में क्या अंतर होता है। और ये बताने के लिए यहाँ पर मेरे पास दो कीबोर्ड्स हैं और एक आपको मेम्ब्रेन कीबोर्ड मिल जाता है। ये वाला मेम्ब्रेन कीबोर्ड है और ये हमारे पास एक मैकेनिकल कीबोर्ड है। दरअसल ये है जेब्रॉनिक्स का जेब वॉर कीबोर्ड माउस कॉम्बो में आने वाला कीबोर्ड। आई नो इसकी कीज़ बहुत ज़्यादा आपको उठी उठी लग रही होंगी, तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि ये कोई मैकेनिकल कीबोर्ड तो नहीं है, ये एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड ही है। और ये है रेड गियर की तरफ से आने वाला रेड गियर का शैडो एमुलेट। और ये वो कीबोर्ड है जिसको मैं लगभग पिछले 1.5 साल से यूज कर रहा हूँ और इसी पर मैंने वीडियो बनाया था रिगार्डिंग हाउ टू क्लेम द वारंटी ऑफ रेड गियर प्रोडक्ट्स। तो यहाँ पर मैं आपको एकदम मूलभूत अंतरों के बारे में बात करूंगा। खैर, जो यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, खैर यहाँ पे कीज बहुत ज्यादा प्रयास किया गया है कि एक मैकेनिकल कीबोर्ड जैसी बनाई जाए, बट फिर भी यहाँ पर अगर मैं कीज को निकालता हूँ तो आप साफ साफ देख सकते हैं कि आपको मेम्ब्रेन यहाँ पे नीचे देखने को मिल रहा है। एंड मैंने यहाँ पर F1 की निकाल दी है एंड यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो फिर आपको एक मेम्ब्रेन देखने को मिल रहा होगा। तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स ऐसे ही काम करते हैं, ये कीज मेम्ब्रेन को प्रेस करती हैं और मेम्ब्रेन के नीचे वो पोर्शन होता है जो नीचे पीसीबी को प्रेस करता है, टच करता है। और जब वो टच करता है तब हमारी जो की है की स्ट्रोक वो रजिस्टर होता है। अगर मैं इन कीबोर्ड्स के फीचर्स की बात कर लूँ, वो वैसे ही इन स्पेसिफिक कीबोर्ड्स के फीचर्स है। ज़रूरी नहीं है कि ये सिर्फ मैकेनिकल या मेम्ब्रेन में ही आता हो। तो यहाँ पर आपको एक स्ट्रॉन्ग सी बॉडी मिल जाती है। मैकेनिकल कीबोर्ड है, वो ऑब्वियस सी बात है कि आपको थोड़ा वेट तो ज़्यादा मिलेगा ही। और ये मेरा जो चीपेस्ट पॉसिबल मैकेनिकल कीबोर्ड, जो सबसे बजट में आने वाला मैकेनिकल कीबोर्ड है, वो है। अब अगर आप जैसे जैसे बजट अपना बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे आपको बेटर फीचर्स मिलते जाएंगे। तो की कैप्स चेंज करने हैं, खैर की कैप्स चेंज करने मोस्टली ऑप्शन मैकेनिकल कीबोर्ड्स में ही होता है, लेकिन यहाँ पर मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स में भी आपको की कैप्स प्लग करने का ऑप्शन है। तो अगर आप मैनेज कर सकें तो आप इसकी भी की कैप्स चेंज कर सकते हैं। बट मोस्टली जो ज़्यादा कॉमन कीबोर्ड्स होते हैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स, उनकी की कैप्स आप नहीं चेंज कर सकते हैं। आप मैकेनिकल कीबोर्ड्स की कैप्स बहुत आसानी से चेंज कर सकते हैं आराम से। जो की कैप्स के सेट होते हैं वो रिटेलर्स के पास मिल जाते हैं। और ये जो कीज है, खैर मेरा वाला तो बहुत ही चीप वेरिएंट है, बट अगर आप हायर बजट पर जाते हैं तो फिर आपको जो कीबोर्ड मिलता है उसमें आप कीज को भी हॉट स्वैप कर सकते हैं। मतलब आप की कैप्स को तो चेंज कर ही सकते हैं, आप ये जो नीचे कीज दिख रही है आप इन्हें भी चेंज कर सकते हैं और पीसीबी के ऊपर आप दूसरी कीज लगा सकते हैं। और अगर मैं ड्यूरेबिलिटी की बात कर लूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कोई स्पेसिफिक केस के लिए, मैंने बहुत सारे ऐसे केसेस भी देखे हैं कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स इतने साल तक चल गए, उतने साल तक चल गए। तो किसी स्पेसिफिक केस में ऐसा हो सकता है कि कोई मेम्ब्रेन कीबोर्ड बहुत ज़्यादा काम किया हो, काफ़ी टाइम तक चला हो, उसकी लाइफ काफ़ी रही हो। बट मोस्टली जो मैकेनिकल कीबोर्ड्स होते हैं उनकी लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू कि मेरा चैनल इसी के बारे में है। और इफ़ यू लाइक माई स्टफ प्लीज़ लाइक एंड शेयर माई वीडियोज़ एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। तो चलिए, अगर मैं आगे बढ़ता हूँ तो कीज़ भी हॉट स्वैपेबल होती हैं। मतलब आपको ये स्विचेस नहीं पसंद आ रहे हैं, जैसे कि यहाँ पर अभी आउटेमो के ब्लू स्विचेस देखने को मिल रहे हैं, अगर आपको चेंज करने हैं तो आप दूसरे स्विचेस लगा सकते हैं। खैर ये वाले वेरिएंट पे नहीं। और प्राइसियर एंड में जो कीबोर्ड्स आते हैं उनमें हॉट स्वैप करने का भी ऑप्शन होता है, तो आप हॉट स्वैप कर सकते हैं। बट एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड से आप कितनी उम्मीद करेंगे, क्योंकि यहाँ पर आपको ज़्यादा से ज़्यादा मेम्ब्रेन चेंज कर सकते हैं। और मैं पुराने डिवाइसेस की कीबोर्ड्स की बात कर लूँ तो जैसे पुराने डिवाइसेस में कीबोर्ड्स आते थे, जो पुराने कीपैड फोन्स होते थे, मोस्टली आपने देखा होगा जब वो खुलते हैं तो आपको एक रबर की झिल्ली देखने को मिलती है, एक रबर का मेम्ब्रेन देखने को मिलता है। वो मेम्ब्रेन सर्किट पर पीसीबी पर प्रेस करता है, टच करता है, तब जाके आपका की स्ट्रोक रजिस्टर होता है। बट यहाँ पर हर की का
अलग स्विच है, तो फिर यहाँ पर जैसे ही आप प्रेस करते हैं वैसे ही आपका की स्ट्रोक रजिस्टर हो जाता है। मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स में एक तो ये ड्यूरेबिलिटी में मात खा जाते हैं, मतलब उतने ड्यूरेबल नहीं होते हैं। मैं मोस्टली की बात कर रहा हूँ, कोई स्पेसिफिक केस, कोई स्पेसिफिक मेम्ब्रेन कीबोर्ड ज़्यादा चलाओ तो बात अलग है, बट मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स यूजुअली कमज़ोर माने जाते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड से अगर कंपेयर करें। हाँ, अगर आप कोई बहुत सस्ता मैकेनिकल कीबोर्ड ले लेंगे और बहुत महंगा मेम्ब्रेन कीबोर्ड ले लेंगे तो फिर आपको ड्यूरेबिलिटी में, क्वालिटी में बेटर मेम्ब्रेन वाला ही मिलेगा, सीधी सी बात है। एंड इस स्पेसिफिक कीबोर्ड की बात करें तो यहाँ पर आपको ट्रांसलूसेंट बॉडी मिल जाती है, और खैर यहाँ पर कीज बैकलाइट नहीं है, और यहाँ पर आपको बैकलाइट कीज मिल जाती हैं। अगर आपको इन चीज़ों को परचेज करना हो तो रिमेंबर, जितनी भी चीज़ों की बात कर रहा हूँ, मेरा रीसेंट वीडियो भी आपने देखा होगा, मैंने वीडियो बनाया था पोलिंग रेट्स और डीपीआई के बारे में। मतलब ये दोनों टर्म्स का मीनिंग क्या होता है, ये दोनों टर्म्स किस काम आते हैं। ये अगर मैं एक माउस की बात करूं तो जो डीपीआई होती है वो सेंसिटिविटी होती है, और पोलिंग रेट कितनी बार अपने कंप्यूटर को अपनी स्टेट के बारे में माउस बताता है, वो होता है आपका पोलिंग रेट पर सेकेंड, 1 सेकेंड में। और आपको विस्तार में जानना हो, देखना हो तो फिर आप वो वीडियो मेरा चेक कर सकते हैं। नाउ लेट मी जस्ट गेट बैक टू दिस वीडियो, और मैं आपको बता दूं कि शॉपेबल होने के साथ साथ आपको यहाँ पर बेटर कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। मतलब की कैप्स आप ऐसे लगा सकते हैं जैसे कि आपको कोई पार्टिकुलर थीम पसंद है, तो बहुत सारी की कैप्स का सेट ऐसा आता है। जैसे कि आपको स्पाइडरमैन का थीम पसंद है तो फिर आप स्पाइडरमैन वाली कीज़ लगा सकते हैं, बट मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स में ज़्यादा ऑप्शन नहीं मिलते हैं, तो इसीलिए लोगों ने मेम्ब्रेन कीबोर्ड से मैकेनिकल कीबोर्ड्स में स्विच करना चालू कर दिया है। क्योंकि जो लोग टाइपिंग में बेटर एक्सपीरियंस चाहते हैं या फिर गेमिंग में चाहते हैं कि वो जैसे ही की प्रेस करे तुरंत वो रजिस्टर हो जाए, तुरंत वो रिस्पॉन्स रिकॉर्ड कर लिया जाए, तो ये आपका मैकेनिकल कीबोर्ड के साथ ही संभव है। मेम्ब्रेन में कई बार ऐसा होता है कि पहली बात तो अगर आप बार बार की प्रेस करेंगे, पार्टिकुलर की को प्रेस करेंगे, तो सीधी सी बात है कि नीचे जो रबर का बना हुआ मेम्ब्रेन है वो तो डैमेज होगा ही। मतलब आप कितने टाइम तक उसे प्रेस कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा की प्रेस की ड्यूरेबिलिटी यहाँ पर नहीं मिलती है, बट मैकेनिकल कीबोर्ड्स के साथ मिल जाती है। मैकेनिकल कीबोर्ड्स के साथ आपको ये ऑप्शन भी मिलता है कि आप कौन से कीज़ के लिए जाते हैं। आपको यहाँ पर टैक्टाइल फीडबैक के लिए अलग की मिल जाती है, साइलेंट के लिए अलग मिल जाती है, और क्लिकी फील के लिए अलग मिल जाती है। तो ये सब कस्टमाइजेशन आपका मेम्ब्रेन कीबोर्ड के साथ नहीं हो सकता है। अब ये सब अगर मैं समराइजेशन पर जाऊं तो फिर इस पूरे वीडियो का सार यही है कि मैकेनिकल कीबोर्ड सुपीरियर होते हैं। हाँ, ऑप्टिकल मैकेनिकल कीबोर्ड्स भी होते हैं, बट वो एकदम टॉप एंड पर आते हैं। मतलब वहाँ पर तो आपने जैसे ही की प्रेस की, आपका जो रिस्पॉन्स है, जो की स्ट्रोक है, वो तुरंत रजिस्टर हो जाता है, आपको बिल्कुल भी लेटेंसी देखने को नहीं मिलती है। बट मैकेनिकल कीबोर्ड्स के साथ थोड़ा सा लेटेंसी हो जाती है। ऑप्टिकल वाले इवन बेटर एंड पर आते हैं और अच्छे होते हैं। एंड मेम्ब्रेन में ऑब्वियस सी बात है कि पहले आप की प्रेस करेंगे, उसके बाद रबर की जो झिल्ली है, जो मेम्ब्रेन है, वो प्रेस होगा, तब जाके पीसीबी से रब होने के बाद आपका की स्ट्रोक रजिस्टर होगा। इसलिए मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स उतने अच्छे परफॉर्मेंस फ्रेंडली नहीं माने जाते हैं। रिमेंबर, मैंने आपको पहले बोल दिया कि कोई स्पेसिफिक मेम्ब्रेन कीबोर्ड ऐसा हो जो बेटर परफॉर्म करता हो मैकेनिकल कीबोर्ड से भी, मैं नहीं कह सकता, बट यूजुअल से अगर आप मोटे मोटे तौर पर जो जितने भी मैकेनिकल कीबोर्ड्स होते हैं सबको अगर ले लिए जाए तो फिर मोटे तौर पर मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स इंफीरियर होते हैं, यानी कि कमतर होते हैं अगर आप तुलना करते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स से। खैर, आप कोई कीबोर्ड्स लेने हो, आपको कीबोर्ड माउस कॉम्बो लेना हो, तो आप लिंक से डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं। अब सारी बकवास तो मैंने कर ली, लेकिन जो सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको ये बताता है कि आपको कौन से कीबोर्ड के लिए जाना चाहिए, वो तो मैंने डिस्कस ही नहीं किया। तो फिर मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा कॉमन मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स होते हैं, तो सीधी सी बात है कि जो
प्राइस होता है मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स का वो बेटर होता है व्हेन कंपेयर टू मैकेनिकल कीबोर्ड्स। मतलब आप मैकेनिकल कीबोर्ड्स को लेने जाएंगे। अब मैं खुद भी सरप्राइज था जब मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड पर स्विच करना था। तो मैं जब इस कीबोर्ड को लेने के लिए सर्च कर रहा था अमेज़ॉन पे, मैं खुद सरप्राइज था। उस वक्त सेल चल रही थी और अमेज़ॉन पर ये वाला कीबोर्ड सिर्फ 1600 रुपीज़ में मिल रहा था, जबकि आपको एक अच्छा मैकेनिकल कीबोर्ड 500-700 रुपये में मिल जाएगा आराम से। तो जो मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स होते हैं वो मोर अफोर्डेबल कैटेगरी में आते हैं। ओब्वियस सी बात है कि आपको लेसर फंक्शनैलिटीज़ मिलेंगी। तो मेम्ब्रेन कीबोर्ड्स कॉमन भी ज़्यादा होते हैं, इसलिए चीपर एंड पर आते हैं, आसानी से मिल जाते हैं और सस्ते भी होते हैं। बट मैकेनिकल कीबोर्ड्स के लिए आपको ज़्यादा पे करना पड़ता है। एंड ऑन द अदर हैंड ज़्यादा की प्रेसेस को स्टैंड कर सकते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स। मेम्ब्रेन से आप उतनी उम्मीद नहीं कर सकते हैं। दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो एंड आप अपना कंक्लूजन बना सकते हैं। वैसे ये सब जो फीचर्स होते हैं जैसे कि बैकलाइट कीज, और अगर आप हाँ, मैं ये नहीं कह रहा कि आपको किसी मेम्ब्रेन कीबोर्ड के साथ बैकलाइट कीज़ नहीं मिलेंगी। किसी स्पेसिफिक मेम्ब्रेन कीबोर्ड के साथ बैकलाइट कीज़ मिल सकती हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। आपको कुछ भी परचेज करना हो तो अमेज़ॉन की जो पूरी शॉपिंग साइट है सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक माई स्टफ प्लीज़ लाइक एंड शेयर माई वीडियोज़ एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। यू हैव बीन वॉचिंग ट्रेके स्पीक्स। थैंक यू।